Good morning, student. Myself Chirag Sukani, and I'm going to teach you advanced financial management subject in fifth semester. Now today we will continue our chapter, that is cost of capital, and in that there is a cost of debt. Okay. Now in earlier video we discuss about what is debt, features of debt, okay, and the formula of debt. Or we can say there are two types of debt, that is irredeemable debt and the redeemable debt. Okay, now irredeemable debt means what? And the maturity period. Irredeemable debt means what? When the maturity period is not given. Short me yaad rakhna hai. Irredeemable means what? When the maturity period is not given. That means what? Number of year is not given. Okay. And how it is identified redeemable debt? It is redeemed during the life of the company. That means what? Maturity period is given. Okay. Phir baad mein hum log ne padha tha formula for calculation of the cost of debt in case of irredeemable debt. Now irredeemable debt, that is maturity period is not given. Okay, so cost of debt is what? Interest into bracket 1 minus tax rate divided by net sale proceed from the issue of the debt. So KD is what? I 1 minus T upon SP. When aapko bola tha har ek formula aapko yaad kar dena tha aur notebook mein bhi likh lena hai. Okay, now I always calculated on face value. ओके यानी फेस वैल्यू के ऊपर इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा. एसपी कैसे होता है? फेस वैल्यू दिया होगा, अगर वो इश्यू प्रीमियम से होगा तो फेस वैल्यू में प्रीमियम ऐड कर देना है, अगर वो इश्यू डिस्काउंट से होगा तो फेस वैल्यू से वो माइनस कर देना है. ओके, एंड वॉट एवर प्रोटेशन कॉस्ट जो भी लगा होगा रिमेनिंग अमाउंट के ऊपर परसेंटेज कैलकुलेट करके माइनस करना है. एंड प्रोटेशन कॉस्ट इज वॉट? Underwriting commission, brokerage and so on. Okay, and T is what? Tax rate. Then after redeemable debt, when the maturity period is given or number of year is given. So ये बड़ा सा formula याद रखना है. KD is what? I into bracket 1 minus T plus 1 upon N RV minus SP upon 1 upon 2 RV plus SP. Okay, same interest is calculated on face value, tax rate, number of year, RV. R is what? Redeemable value, यानी the value which the bond holder will get at a time of maturity. SP is same, that is net sale proceed, how it is calculated? Face value, if it is premium plus, if it is discount minus, and deduct करना है flotation cost. So today in this video we will discuss about the sums of calculation. Okay, so मैंने आपको question भेज दिया था. So first question, Tulsian Limited issued rupees 100 lakhs 12% debenture of rupees 100 each. Calculate cost of debt in each of the following cases. And into bracket, assume corporate tax rate is 40%. Okay, yan aapko kya diya? 100 lakhs issue capital hai. 100 lakhs ka. 12% is nothing but इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर. डिबेंचर के ऊपर इंटरेस्ट कितना है? 12% ऑफ रुपीज 100 ईच. 100 ईच इज व्हाट? फेस वैल्यू. सो आपको कैलकुलेट करना है, कैलकुलेट करना है कॉस्ट ऑफ डेब्ट इन ईच ऑफ द फॉलोइंग केसेस. ओके, यानी केस 1, केस 2, केस 3 एंड केस 4, उसमें आपको कॉस्ट ऑफ डेब्ट कैलकुलेट करना है. ओके, एज्यूम करना है कॉर्पोरेट टैक्स रेट इज व्हाट? 40%. केस 8, if the debenture are issued at par with no flotation cost. Case B, if debenture are issued at par with 5% flotation cost. Case C, if debenture are issued at 10% premium with 5% flotation cost. And case D, if debenture are issued at 10% discount with 5% flotation cost. So jab bhi aap answer calculate karo answer, okay, सो वो आंसर में जो सम्स में दिया है ना उसको शॉर्ट में लिखने की हैबिट डालो, जो हम लोग को मेन फॉर्मूला में यूज होगा. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जैसे आप सम्स कैलकुलेट करने जाओ, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू आइडेंटिफाई. व्हाट वी हैव टू आइडेंटिफाई? वी हैव टू आइडेंटिफाई कि विच टाइप ऑफ डिबेंचर इट इज, आइदर इट इज रिडीमेबल और आइदर इट इज इरिडीमेबल. यानी पहले आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि ये डिबेंचर्स रिडीमेबल है या इरिडीमेबल है. और ये कैसे आइडेंटिफाई करना है मैंने आपको वीडियो में बता दिया. इरिडीमेबल मतलब, इरिडीमेबल मतलब मैच्योरिटी पीरियड इज नॉट गिवन, नंबर ऑफ ईयर इज नॉट गिवन. यानी सच टाइप ऑफ बॉन्ड डज नॉट रिडीम ड्यूरिंग अ पीरियड ऑफ टाइम.
Okay, and redeemable means what? When the maturity period is given, when the number of year is given. Okay, so based on this information, आपको क्या लग रहा है कौन सा टाइप का बॉन्ड होगा? A 100 lakhs is given, 12% debenture is given and 100 rupees is given. Number of year is not given. So such type of bond is what? Such type of debenture is what? Irredeemable debenture है. ये कौन सा हुआ? Irredeemable debenture. So next step में आपको क्या याद रहना चाहिए? Irredeemable के लिए कौन सा formula है वो आपको याद रहना चाहिए और redeemable के लिए कौन सा formula है वो आपको याद रहना चाहिए. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल सम्स में जो दिया और हमको जो इन्फॉर्मेशन चाहिए हम लोग पहले डाल देते हैं. सो 12% ऑफ डिबेंचर ऑफ रुपीज 100 ईच. सो इन दिस सम फेस वैल्यू इज गिवन 100 रुपीज. क्लियर? नेक्स्ट इज व्हाट? आई इज गिवन 12%. क्लियर? फिर आपको क्या कैलकुलेट करना है? कॉस्ट ऑफ डेट इन ईच ऑफ द फॉलोइंग केसेस. ओके, नाउ सो केस ए हम लोग ले रहे हैं और टैक्स रेट इज ऑल्सो गिवन दैट इज व्हाट? 40%. केस ए में क्या दिया? इफ द डिबेंचर इज इश्यूड एट पार विथ नो फ्लोटेशन कॉस्ट. यानी किससे इश्यू हुआ? एट पार विथ नो फ्लोटेशन कॉस्ट. उसके ऊपर कोई भी अंडरराइटिंग फीस, ब्रोकरेज कुछ नहीं दिया है और वो इश्यू कैसे हुआ है? पार से हुआ है. ओके, सो पहले आपको याद रखना कौन सा फॉर्मूला यूज होगा. दिस टाइप ऑफ बॉन्ड डिबेंचर और द बॉन्ड इज व्हाट? इरिडीमेबल. और इरिडीमेबल का फॉर्मूला क्या है? सिंपल सा, कॉस्ट ऑफ डेट केडी इज इक्वल टू आई इनटू ब्रैकेट 1 - t अपॉन SP. मैंने आपको ये सब फॉर्मूला समझा दिया है. ओके, नाउ I is calculated on face value ना. ओके, सो फेस वैल्यू कितना दिया है? 100. फेस वैल्यू कितना दिया है? 100. और I 12%. सो I कैसे कैलकुलेट करेंगे? फेस वैल्यू इंटू 12%. सो 100 का 12%, अगर आपको नहीं आता तो यूज कैलकुलेटर. 12% 12 रुपीस आएगा. सो I इज व्हाट? 12 रुपीस. क्लियर? So 12 into bracket 1 - t. T is what? Tax rate is what? 40%, yani 0.40 bracket over upon SP. अभी आपको SP कैलकुलेट करना है. ये सब वर्किंग नोट्स में, मतलब जब भी सम्स करो तो बाजू में ये सब वर्किंग नोट करके दिखाना आपको. सो SP कैलकुलेट करना है ना. वो इश्यू कैसे हुआ? डिबेंचर आर इश्यूड कैसे हुआ? डिबेंचर आर इश्यूड एट पार विथ नो फ्लोटेशन कॉस्ट. यानी नेट सेल प्रोसीड कैसे हुआ? पार से हुआ. पार यानी जितना फेस, मैंने आपको बोला है फीचर्स में कि फेस वैल्यू इट इज ऑल्सो कॉल्ड इज वॉट? पार वैल्यू ना. ओके, सो पार से हुआ तो जो SP है, सॉरी जो SP है वो क्या बन जाएगा? फेस वैल्यू. ओके, और फेस वैल्यू क्या है? 100 की है. सो SP इज वॉट? इक्वल टू फेस वैल्यू इज इक्वल टू 100, बिकॉज वो इश्यू केस हुआ? पार से हुआ था. पार इज वॉट? फेस वैल्यू से हुआ था. सो SP इज इक्वल टू फेस वैल्यू इज इक्वल टू 100 रुपीज. आया समझ में? ओके, उसके ऊपर तो कोई फ्लोटेशन कॉस्ट लगा ही नहीं. नो फ्लोटेशन कॉस्ट यानी माइनस भी नहीं होगा. इन शॉर्ट वो आपका SP क्या बन जाएगा? 100. क्लियर ऑल ऑफ यू? अभी आपको खाली डिडक्ट सब करना है. सो 12 का 12 रहेगा इनटू ब्रैकेट 1 - 0.40 यानी 0.60 डिवाइडेड बाय 100. ओके, सो 12 - 0.60 क्या बनेगा? 7.2 डिवाइडेड बाय 100. सो आंसर क्या है आपका? कॉस्ट ऑफ डेट 0.072. और उसको परसेंटेज में डालेंगे, सो हम लोग उसको मल्टीप्लाई करेंगे विथ 100. सो आंसर आएगा 7.2% आइदर और आंसर, यानी 0.072 और 7.2%. क्लियर? सो फर्स्ट एट पार से. सेकंड बी केस. बी में क्या पूछा है आपको? ये सब सॉम्स इसलिए बोला था लिख लेना.
डिबेंचर आर इश्यूड एट पार विथ 5% इज फ्लोटेशन कॉस्ट, इश्यूड एट पार बट विथ 5% फ्लोटेशन कॉस्ट लगा है, इश्यूड एट पार विथ 5% फ्लोटेशन कॉस्ट. नाउ सम्स में तो सब सेम ही है, आई इज गिवन 12%, फेस वैल्यू इज गिवन 100 rupees, ओके टैक्स रेट इज गिवन 40%, क्लियर. सो फॉर्मूला तो आपको याद रखना है किसे, सो के डी इज व्हाट, आई इंटू ब्रैकेट 1 - t अपॉन SP, है ना, इरिडीमेबल है. सो आई इज कैलकुलेटेड ऑन फेस वैल्यू, सो अगेन मैं नहीं दिखा रहा हूँ, आई क्या आएगा 12 इंटू ब्रैकेट 1 - t, टी क्या आएगा 0.40 अपॉन SP. अभी SP आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा ना, एट पार से हुआ तो SP क्या बनेगा, वही आपका फेस वैल्यू, ओके सो SP क्या बनेगा 100, बट उसके ऊपर क्या लगा विथ 5% फ्लोटेशन कॉस्ट, सो 100 का 5% माइनस करना है फ्लोटेशन कॉस्ट, क्लियर. सो 100 का 100 माइनस 5% कितना होगा 5 rupees, सो अभी आपका SP क्या बन जाएगा, नेट सेल प्रोसीड 95 rupees, क्लियर. सो 95, सो 12 का 12 0.60 डिवाइडेड बाय 95, ओके 12 × 0.60 = 12 × 0.6 = 7.2 डिवाइडेड बाय 95, कितना आया 0.0758, क्लियर. उसको मल्टीप्लाई करेंगे 100 के साथ तो क्या आंसर आएगा 7.58%. और रिमेंबर वन थिंग, पॉइंट के बाद 4 digit यूज करना आपको, ओके सो आंसर क्या आएगा 7.58%, क्लियर. नाउ सी केस, सी में क्या बोला है आपको, डिबेंचर आर इश्यूड एट 10% प्रीमियम विथ 5% फ्लोटेशन कॉस्ट. इश्यू केस हुआ, इश्यूड एट 10% प्रीमियम विथ 5% फ्लोटेशन कॉस्ट. फॉर्मूला तो सेम, KD इज इक्वल टू I इंटू ब्रैकेट 1 - t अपॉन SP, क्लियर. सो I तो सेम ही रहेगा 12%, वो फॉर्मूला मतलब कि I, KD ये सब चेंज नहीं होने वाला है, सॉरी I फेस वैल्यू वगैरह. सो I इज कैलकुलेटेड ऑन फेस वैल्यू, सो I कितना रहेगा 12 इंटू ब्रैकेट 1 - टैक्स रेट 0.40 डिवाइडेड बाई SP. अभी आपको SP केयरफुली कैलकुलेट करना है, SP कैसे होगा, इश्यूड एट 10% प्रीमियम, मैंने बोला था नेट सेल प्रोसीड. सो पहले क्या आता है आपका फेस वैल्यू आता है, प्रीमियम होगा तो क्या करना है ऐड करना है, सो प्लस 10% प्रीमियम से होगा, क्लियर. सो फेस वैल्यू कितना है 100 है ना, प्लस 10% प्रीमियम, सो 100 का 10% प्लस करना है, सो 100 प्लस 10 आएगा, सो 110 rupees आएगा, क्लियर. नाउ 110 बट उसके ऊपर क्या लगा 5% फ्लोटेशन कॉस्ट भी लगा, सो 110 का माइनस 5% फ्लोटेशन कॉस्ट, क्लियर. सो 110 माइनस अभी 110 का 5% 5.5 rupees आएगा, ओके नाउ 110 माइनस 5.5 कितना आएगा 104.5 rupees आएगा, क्लियर. सो अभी SP क्या बनेगा 104.5. नाउ एज यूजुअल सेम 12 का 12 1 - 0.40 दैट इज 0.60 एंड 104.5. नाउ 7.2 डिवाइडेड बाय 104.5, क्लियर. नाउ 7.2 डिवाइडेड बाय 104.5, सो व्हाट इज अमाउंट 0.0689, क्लियर. एंड ऑलवेज यूज आफ्टर पॉइंट वी हैव टू यूज 4 digit, ओके सो आंसर क्या आएगा इंटू 100 करना है तो 6.89%, क्लियर. सो इश्यूड एट 10% प्रीमियम विथ
5% is flotation cost. Clear? So answer is what? 6.89%. Now, D part or D question. D issued at 10% discount with 5% flotation cost. Issued at 10% discount with 5% flotation cost. Clear? Abhi same. I 12% face value 100 rupees and tax rate same. Or formula KD is equal to I into bracket 1 minus T upon SP. So I ka say I to same rahega 12. 1 minus tax rate 0.40. Now main SP calculate karna SP. Now issued at 10% discount. Okay, so 10% discount matlab minus karna padega na. Okay, so face value minus 10% discount. Clear? So face value kitna hai? 100 minus 10 100 ka 10% karna padega. So 100 minus 10. So answer kya aayega? 90 rupees aayega, but उसके ऊपर 5% फ्लोटेशन कॉस्ट लगा है, सो माइनस 5% फ्लोटेशन कॉस्ट, सो 90 माइनस, सो 90 का 5% 4.5, ओके, सो आंसर 85.5 एसपी बनेगा, सो 12 1 माइनस 40 डिवाइडेड बाय 85.5, सो 12 का 12 1 minus 0.40 and 0.60 divided by 85.5. Okay. And 7.2 divided by 85.5. Clear? So 7.2 divided by 85.5. So answer kya aayega? 0.0842 or 8.42%. Clear? All of you clear na? समझ में आ गया? So this is a calculation part. Clear? So आपको क्या याद रखना है? First step याद रखना है कि bond, ये debenture, irredeemable है या redeemable है? Irredeemable when the number of year is not given. Redeemable मतलब number of year is given. Okay? So in this sum, redeem कैसे हुआ? कुछ नहीं दिया. मतलब this type of bond is what? Irredeemable bond. ओके एंड इरिडीमेबल बॉन्ड है, सो आपका सिंपल सा फॉर्मूला KD इज इक्वल टू I इनटू ब्रैकेट 1 माइनस T अपॉन SP. ओके एंड फेस वैल्यू इज गिवन, इंटरेस्ट रेट इज गिवन एंड टैक्स रेट इज गिवन एंड ऑलवेज रिमेंबर्ड I इंटरेस्ट रेट इज ऑलवेज कैलकुलेटेड ऑन फेस वैल्यू. ओके सो फेस वैल्यू, इंटरेस्ट रेट, टैक्स रेट ये चेंज नहीं हो रहा है. खाली क्या चेंज हो रहा है? केसेस डिबेंचर आर इश्यूड एट पार विथ नो फ्लोटेशन कॉस्ट. ओके सो पार से हुआ, पार यानी वही फेस वैल्यू से हुआ. ओके और उसके ऊपर कोई फ्लोटेशन कॉस्ट नहीं लगा, तो एस पी इज वॉट 100 रुपीज. ओके सो आंसर है 7.2. सेकंड में क्या हुआ? पार से हुआ था बट 5% इज फ्लोटेशन कॉस्ट लगा. ओके सो पार से हुआ, फेस वैल्यू से हुआ बट 5% इज फ्लोटेशन कॉस्ट लगा, सो 100 माइनस 5 तो 95, तो एस पी 95 बना. क्लियर? थर्ड में क्या हुआ? प्रीमियम. सो फॉर्मूला ही है आपका, ये नेट सेल प्रोसीड कैसे होता है? फेस वैल्यू इफ इट इज प्रीमियम एडेड टू द फेस वैल्यू, इफ इट इज डिस्काउंट डिडक्ट फ्रॉम द फेस वैल्यू. सो प्रीमियम से हुआ, सो एस पी क्या बनेगा? फेस वैल्यू प्लस 10% इज प्रीमियम, सो 100 प्लस 10% यानी 10 रुपीज, 110 और फ्लोटेशन कॉस्ट उसका माइनस का 110 का, सो 5.5, सो 104.5, सो एस पी इज वॉट 104.5. लाइकवाइज डिस्काउंट से हुआ, सबको ये करना माइनस करना पड़ेगा, सो फेस वैल्यू माइनस 10% डिस्काउंट, सो 90 रुपीज आया और 90 रुपीज का 5% फ्लोटेशन कॉस्ट, सो 85.5. सो दिस इज द आंसर. क्लियर? नाउ नेक्स्ट वीडियो वी विल कंटिन्यू अवर